हिंदी और इंग्लिश टाइपिंग में ना सबसे इम्पोर्टेंट जो चीज़ रहती है वो रहती है फिंगर्स को सही की पर रखना। तो आपको बीच वाली जो लाइन दिख रही है AHDF वाली, इस पर अपनी जो लेफ़्ट हैंड की फिंगर, चारों फिंगर रखनी पड़ती है और राइट हैंड की JKL और सेमी कॉलम पर, ठीक है। तो यहीं से आप ऊपर वाली भी यहीं से कंट्रोल करोगे। ऐसा नहीं करना कि आपको ऊपर वाली कंट्रोल करने के लिए आप ऊपर वाली में अपने फिंगर रख रहे हो, आपको AHDF पर रख कर ऐसे कंट्रोल करना पड़ेगा, ठीक है। तो ऐसे आपको कंट्रोल करना है, ये मिस्टेक